यार देख अभिषेक, कल ही हमारी शादी हुई है और आज तलाक ले रही है, बता मेरे से। अरे यार हुआ क्या, मुझे तो बताओ। यार कल ना हमारी सुहाग रात थी, इन्होंने मेरा हाथ पकड़ा और किस किया। ओ माय गॉड, ऐसे? हाँ बिल्कुल ऐसे ही करा है। मुझे गले लगाया। बड़ा हरामी हो भाई ने मजा आ रहा यार। हाँ बिल्कुल ऐसे। फिर इसने मेरे साथ सुहाग रात बनाई। लेकिन एक सेकंड, इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई? ओ भाई